अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। क्या हाल चाल आप सबके। तो ये देखिए, मैं कल ये जो बना कर गई थी सारा कुछ, वहाँ पे डट्स निकालती, वहाँ पे टेक्सचर ज़मीन पे निकाला था क्योंकि टेक्सचर जो था वो ड्राई नहीं हो रहा था। अभी मैं आई हूँ छत पे, इतना उस तरफ खलारा पड़ा हुआ था ना, उधर भी मैंने सारी क्लीनिंग हर चीज़ सब कुछ करके गई जितना भी हो सका मुझसे। और ये येलो ग्रिटी की टेक्सचर्स की शेप्स बनाई थी, ऐसे ही अभी तक गीली हैं। खैर, और सारे टेक्सचर ऐसे जैसे धूप ही नहीं लगती है इनको, बिल्कुल ही सूखे नहीं हुए हैं। तो आज हमारी एक सब्सक्राइबर है नजमा ज़रार, जिनकी आईडी नेम है ज़रार अली। तो उनकी आज एनिवर्सरी है। हैप्पी एनिवर्सरी सिस। कोशिश करूँगी व्लॉग बनाऊँ तो अपलोड कर सकूँ कल तक, कल क्योंकि कल वाला व्लॉग आ जाएगा। तो आज वाला नेट के इशू में इतना मतलब इतना नेट का इशू चल रहा है ना, कोई वीडियो व्लॉग जो है जल्दी अपलोड नहीं हो पा रहा। ठीक है, वो बड़ा मुझे ट्रिक के साथ अपलोड करना पड़ रहा है। खैर, तो आज हमारी सब्सक्राइबर नजमा ज़रार, उनकी एनिवर्सरी है और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खुश रखे और आपकी जो भी परेशानियां दूर करे और आपको नेक औलाद अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जल्द अल्लाह पाक आपकी गोद बढ़े, आपको प्यारी सी औलाद के अल्लाह पाक नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन। जो देख रहे हैं सब दुआ करें और जो सुन रहे हैं वो आमीन करें, कहें। ठीक है, तो जल्दी जल्दी से व्लॉग को अभी थोड़ी देर के लिए रोकते हैं और एक मैं वीडियो बना लूँ आपके लिए, फिर इंशाल्लाह ताला मिलते हैं बाद में। अच्छा, मैंने मर्द की वीडियो बना दी, मुल्तानी मिट्टी की भी और मुल्तान मर्द की रिक्वेस्ट की थी, तो आपने तो मर्द की मैंने बनाई है। और मैंने आपने ये नहीं मेरे ख्याल से बताया था कि ड्राई करनी है वाटर, तो मैंने वाटर किया क्योंकि पिछली बार मैंने ड्राई बनाई थी, तो मैं चाहती थी इस दफ़ा वाटर बनाऊँ। में भी आपको अब मुझे ये कन्फ्यूजन है कि आपको ड्राई पसंद है कि वाटर, बट मैंने दिल से बनाई है, इंशाल्लाह ताला आपको अच्छी लगेगी। खैर, अब कुछ और काम करते हैं, उसके बाद मिलते हैं। और एक बार फिर से हैप्पी एनिवर्सरी सिस, बहुत बहुत हैप्पी रहे और कभी कोई टेंशन नहीं लेनी है। कोई टेंशन है भी है तो अल्लाह के हवाले कर दो, अल्लाह पाक सब बेहतर करेंगे आपकी लाइफ में। अगर किसी चीज़ में देरी हो रही है तो इसमें भी अल्लाह की मसलहत है। हम कुछ नहीं कर सकते हैं जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। तो अल्लाह पाक के हुक्म से हर चीज़ होगी और जब भी होगी बहुत ही अच्छी होगी इंशाल्लाह। ठीक है, ये पॉजिटिव सोच आपने अपने जहन में रखी है। इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में हर बरकत लाए और बहुत ज़्यादा खुशियाँ अता फरमाए आपको। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये वीडियो के साथ ही मैं आपको ढेर सारी दुआएं देती हूँ और अब अपना नेक्स्ट काम करते मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह। यार, यहाँ से मैं ये ड्राई क्रमलिंग कर लूँ, इसके बाद वहाँ जाके मैं ट्राई करती हूँ टेक्सचर की वीडियो क्रमलिंग करने की। फ़िलहाल ना आई एम गोइंग टू क्रम्बल दिस वाइट डर्ट इन क्ले पॉट। चले हम इस मज़ेदार से रिंग की इसकी क्रमिंग डोनट, कितना प्यारा लग रहा है। टेक्सचर नीचे डुज करके गिरा, डुज। देखिए,
दूसरा डैम था। बैकग्राउंड नॉइज़ जो है ना, ये बहुत ज़्यादा फोकस खराब करती है। कितने मज़े की है ना। ऐसे होता चाहिए। दिन इतने छोटे, पता ही नहीं चलता कब टाइम खत्म हो जाता है।
तो यार मैं आज ना ये जो शेप्स करनी है ज़मीन पे इनको उठा के ऊपर रख के जाती हूँ, फिर कल आके ना सारा सेटअप लगा के इंशाल्लाह ताला कल बाकी टेक्सचर्स की क्रम्बिंग करेंगे। आज के लिए मुझे माफ़ कर दो तो ठीक है। तो मैं इंशाल्लाह ताला थोड़ा सा चेंज करके टेक्सचर्स को कवर करती हूँ। मैं ज़ाहिर है एक चीज़ को हम लोग देखते जो चीज़ नहीं जो लोग पसंद करते बोर हो जाते हैं, आई अंडरस्टैंड, लेकिन जान के नहीं मैं कर रही है। जैसे मुझे टाइम कंज्यूमिंग की वजह से, शॉर्टेज की वजह से ना टाइम की मुझे कुछ समझ नहीं आती और मैं आके यही करने लग जाती हूँ क्रम्बल। चले किसी और टेक्सचर की करते हैं क्रम्बल। ना थोड़ा पानी डाल के ना नेल्स में पेन है मेरे। क्योंकि आज वैसे भी जो ये ब्लॉग है ना डर्ट्स की क्रम्बलिंग लगा रहा हूँ तो उनको अच्छा गया। शिट मैन टूट गई है स्लैब। सही है। यार इतनी मज़े की डाइट है। नासे ना बंद हो गई हूँ माइक की। ये थोड़ा डैम्प है क्योंकि जो स्लैब बिल्कुल पीछे पड़ी होती है ना शेप से, वो थोड़ी डैम्प ही होती है। ये देखिए, मैं इसी को मैंने अभी क्रम्बल किया, कितनी सॉफ्ट थी वो। चलो जल्दी जल्दी से मैंने क्रम्बलिंग की है ताकि मेरी कल के लिए व्लॉग रेडी हो। मेरी कि मेरा इससे पहले कि इसकी नासों में मिट्टी चली जाए।
Wait a minute, I need more water, so I will put more water. Yes, of course. खलाड़ा मैंने डाला हुआ है राज्य के फिर से, बट इट्स ऑब्वियस, क्या कर सकते हैं, विदाउट खलाड़ा नॉट कम द गुजारा। रेड डर्ट को भी कट करना था, इसको छोड़ते हैं और रेड डर्ट को देखते हैं, सॉफ्ट रेड डर्ट। ऑलराइट, हैंड वॉश कर लेते हैं इसी में, क्योंकि हमारी डर्ट वाला ही वाटर है। ओह शिट मैन, नीचे गिर गया। चले मिलते हैं बाद। सॉफ्ट डर्ट का पेस्ट मैं ना ऐसे ही ज़मीन पे डाल दी थी, मैंने कहा कि थोड़ा सेट हो जाए। देखिए इसका मॉइस्चर काफ़ी हद तक हो गया, ड्राई इतना अच्छा ही है। हाँ जी, तो मैंने ना सारा टेक्सचर जो है ना ऐसे बॉल्स में डाल के रख दिया है, और काम जितना भी था समेट दिया। अभी तो गीली सारी जगह हुई है, मैं नीचे जा रही हूँ। आगे मैंने व्लॉग नहीं बना सकी, मुझे ना मुसलसल काम करने की वजह से ना चक्कर आना शुरू हो गए थे, मुसलसल ठंडे पसीने, तो इस वजह से ना मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, बस करती रही हूँ। अब बाकी कल इंशाल्लाह ताला और व्लॉग एंड करते हैं, और लाइट नीचे चलते हैं, एडिटिंग भी करनी है अभी फ़िलहाल। ये शिप्स मैंने नहीं उठाई हैं, बस हिम्मत नहीं है, बोल रही है मुझे ना, पसीना बहुत आ रहा है। तो मिलते हैं कल, साथ में बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, ढेर सारा प्यार। अल्लाह हाफिज़।